व्हाट्सअप ब्रो, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल डेंजर क्यूपर। ब्रो मैंने दराज से एक ल्यूब नया मंगाया था क्यूब फास्ट करने के लिए और हमारे पास आ चुका है। इसके अलावा भी ब्रो हमारे पास और भी ज़्यादा आने वाले, मैंने क्यूब भी ऑर्डर किया हुआ है ब्रो, वो भी बहुत जल्द आने वाला है। इस चैनल में अनबॉक्सिंग भी आने वाली है। सबसे पहले ब्रो हम लोग इसको करते हैं अनबॉक्स, तो पहले ही हुआ है, बस तार चेक करते हैं ब्रो। सबसे पहले ब्रो इस क्यूब बात करें, ये जियो की तरफ से आता है, पता नहीं यही कुछ लोकल मार्केट से मैंने लिया था ब्रो। मैंने इसमें थोड़ा बहुत डाला हुआ भी, आप देख सकते हैं। टर्निंग की बात करें ब्रो, आप देख सकते हैं इतनी अच्छी नहीं है। और दूसरे में बात करें, दूसरा हमारे पास ये आना है ब्रो, इसकी भी इतनी अच्छी टर्निंग नहीं है। चेक करके आया होगा, मैं ये टिश्यू लेने गया था, इसको ल्यूब करेंगे तो बाहर जो निकलेगा उसको साफ करेंगे। सबसे पहले ब्रो बात करें, मैंने अभी तक इस क्यूब में ल्यूब डाल के देखा हुआ है, आप देख सकते हैं तालाब है अंदर चमक रहा है। ये हम मोयू, उसका मोयू का नहीं है, क्या नाम है, हाँ मोयू मिलोंग थी मैग्नेटिक की बात। इसकी मैंने अनबॉक्सिंग की डाली और पत्रों बेस्ट फ्रेंड आई थिंक मैग्नेटिक क्यूब है। टर्निंग आप देख सकते हैं कितनी स्मूथ हो गई, पहले भी इसकी स्मूथ थी ब्रो, इसलिए मैं टिश्यू लेकर आया हूँ। सबसे पहले ब्रो हम लोग इसी क्यूब को देखते हैं, इसके अलावा पहले और की बात में भी डाल के देखेंगे बाद में, पहले इसमें डालते हैं। इसके लिए ब्रो मैं जो करने वाला मेथड वो कुछ ऐसा होगा ब्रो। सबसे ब्रो मैंने एक एक लाइन लो ब्रो, हर लाइन हर जगह लगा दी है ब्रो, लग चुकी है 4 लाइनें ब्रो। अब इसको बहुत ज़्यादा हमें टर्न करना है, देखते हैं ब्रो ये असर होता है कि नहीं। थोड़ा बहुत ब्रो बाहर की तरफ भी आ रहा है, इसलिए ब्रो इसका टिश्यू से साफ कर लेते हैं। थोड़ा बहुत ब्रो मैंने जल्दी साफ किया, पर ब्रो मैं इतना अच्छा ब्रो इसका रिजल्ट नहीं मिला लीव का। ब्रो थोड़ा बहुत ब्रो फास्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं। इसके अलावा ब्रो इसको, इसके अलावा ब्रो इसमें डाल के देखे तो पहले डाला हुआ है, बस ब्रो इसमें एक कुछ इससे डालना है। ये मैंने खोल दिया नाम इनका ल्यूब, ये इस साइड एक डाल दिया है, एक इस साइड ही डाल दिया है, एक इस साइड ही डाल दिया है। थोड़ा बहुत ब्रो मैंने नीचे नीचे भी कर दिया, थोड़ा बहुत पीसेस में डाल दिया। बस ब्रो इतना मैंने अभी तक ल्यूब डाला है और देखते ब्रो ये कैसा टर्न करता है। ब्रो टर्निंग ब्रो इसकी थोड़ी बहुत ब्रो आप देख सकते हैं स्मूथ तो हुई है ब्रो। पहले मैं इसको पूरे बाहर से साफ वाफ कर लूँ, जो ल्यूब पे ब्रो बाहर आ रहा है, ये देख सकते हैं ब्रो आपको, अगर आपको नजर आ रहा हो ये जो ल्यूब बाहर आ रहा है इसको साफ करना है ब्रो। साफ मैंने कर लिया ब्रो, अब इसको ब्रो हम लोग पूरी तरीके से टांग करते हैं ब्रो। दोनों कर लिया ब्रो। इसकी बात करें ब्रो, इसकी टर्निंग अब आप देख सकते हैं अपने तरीके से कैसी ब्रो हो चुकी है इसकी टर्निंग ब्रो, बहुत ही अच्छी इसकी टर्निंग हो चुकी है। पहले से तो ब्रो बहुत ही बेहतर मुझे लग रहा है, और आई थिंक ये ब्रो बजट के लिहाज से अच्छा कि बात करें इसकी प्राइस की तो ब्रो ये मुझे 150 में इसका सिर्फ ल्यूब मिला है, और उसके डिलीवरी चार्जेस की बात करें तो टोटल मुझे 350 में पड़ा है। ये और ये मेरा पहला ल्यूब है। इसके अलावा ब्रो मैंने बहुत और भी क्यूब ऑर्डर किए हुए हैं, और आप लोग को देखते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसके अलावा बात करें इसकी तो इसकी ब्रो टर्निंग
तो ब्रो टर्निंग इसकी भी ब्रो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हुई है, इतनी भी नहीं हुई है जितनी ब्रो उसकी हुई है, पर ब्रो थोड़ी बहुत स्मूथ हुई है पहले से। और आप लोग को ये वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को कर लेना लाइक, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट अनदर वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।